हाँ जी, इनका सवाल अच्छा सवाल है क्योंकि ये काफी कॉमन सिम्टम है। तो इस बात के लिए बिल्कुल परेशान ना हो। कई मरीजों में खांसी काफी लंबा चलता है। हमने तो देखा है कुछ पेशेंट 2-2 महीने से तक उनको खांसी होती है। तो खांसी बस यह बताता है कि आप कोरोना से रिकवर हो गए हैं, उसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। आप अपने फिजिशियन से बात करके अगर आपको जरूरत है कफ सिरप लेने की या कोई और दवा लेने की तो आप ले सकते हैं। लेकिन इस बात के लिए बिल्कुल निश्चिंत रहें कि आपको कोरोना दोबारा होगा या आप रिकवर नहीं करेंगे, उसका खांसी से कोई लेना देना नहीं है। अगर आप फीवर नहीं है 2 हफ्ते से तो बहुत अच्छा संकेत है। और मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप अपने फिजिशियन से बात करें और उम्मीद है कि खांसी भी जल्द ही दूर हो जाएगा।